रामगिरी महाराजांवर सदर बाजार पोलीस ठाण्यात विविध कलमांवर गुन्हा दाखल मुफ्ती शेख फहीम शेख हमजा यांच्या फिर्यादीवरून करण्यात आला गुन्हा दाखल मुस्लिम समाजातील प्रेषित मोहम्मद पैगंबर यांच्याबाबत अपमानास्पद वक्तव्य करणाऱ्या रामगिरी महाराजांवर जालन्यात गुन्हा दाखल करण्यात आलाय तर जालन्यातील सदर बाजार पोलीस ठाण्यात रामगिरी महाराजांवर हा गुन्हा दाखल करण्यात आलाय जालन्यातील जमियत उलेमाचे शहर अध्यक्ष मुफ्ती शेख फहीम शेख हमजा यांनी मुस्लिम शिष्टमंडळांसोबत सदर बाजार पोलीस ठाण्यात बसून हा गुन्हा दाखल केला आहे दरम्यान भारतीय न्यायसंहिता दोनशे नव्याण्णव तीनशे दोन आणि तीनशे तिरपन्न ऑब्लिक दोन तीनशे छप्पन ऑब्लिक दोन तीनशे छप्पन ऑब्लिक तीनसह विविध कलमांवर झिरो एफ आय आर म्हणून हा गुन्हा दाखल करण्यात आला असून यावेळी मुस्लिम समाजातील प्रतिष्ठित नागरिकांची उपस्थिती होते मैं शेख फ़हीम शेख हमज़ा सदर जमयातुलमा नया जानना पिछले आठ दस दिनों से जो एक सुकोल नाम नहाद महाराज जिसने प्रोफिट मोहम्मद वसल्लम की शान में गुस्ताखी की थी और अपने अधर्मी होने का सबूत दिया था उसके खिलाफ आज सदर बाज़ार पुलिस स्टेशन में भारतीय न्याय संहिता दो सौ निन्यानवे तीन सौ दो तीन सौ तिरपन अब्लिक दो तीन सौ छप्पन अब्लग दो तीन सौ छप्पन अब्लग तीन के तहत ज़ीरो से गुना दाखिल किया गया और अमन शांति के लिए और शहर जालना के तमाम मुसलमानों के मन को शांत करने के लिए ये कार्रवाई जरूरी थी जिसके चलते सदर बाजार पुलिस स्टेशन ने इस भावनाओं को महसूस किया और आज तेईस आठ दो हज़ार चौबीस जुम्मे के दिन ये कार्रवाई अंजाम पाई मुकम्मल हुई एफ आई आर फट गई और गुना रजिस्टर हुआ इस संदर्भ में क्या कहना चाहिए हम यही कहना चाहते हैं कि अभी तो हमने ये मांग की और भारत के कानून के तहत जो धाराएँ उस पर लगनी चाहिए वो लगी हम आगे के लिए तो ये कहना चाहते हैं कि सभी धर्मों के धर्मगुरुओं के बारे में अगर कोई अशब्द इस्तेमाल करता है तो उसके लिए फांसी की सज़ा का कानून लागू होना चाहिए ताकि मुल्क में शांति बनी रहे और कोई किसी के धर्मगुरु के बारे में अशब्द बोलकर अपने अधर्मी होने का सबूत ना दे